मेरे पास आया हुआ है A12 मोबाइल फ़ोन जिसमें फोल्डर डैमेज है, तो मैंने पहले से ही ओपन करके रखा हुआ है। एंड दोस्तों इनके फ्लैक्स को अलग करेंगे। सिंपली दोस्तों 85 डिग्री टेम्परेचर पे सेपरेटर से हीट दे रहा हूँ फोल्डर निकालने के लिए। सिंपली फोल्डर निकल चुका है। फोल्डर निकलने के बाद दोस्तों हमें इसे क्लीन करना पड़ता है। जो पुराना ग्लू होता है उसे दोस्तों छुड़ाना पड़ता है। तो पुराना ग्लू छुड़ाने के बाद दोस्तों न्यू ग्लू लगाएंगे। न्यू ग्लू लगाने के बाद दोस्तों फोल्डर को फिटिंग करके अच्छे से दोस्तों इसे बढ़ाएंगे, इसे ना कोई भी ना प्रॉब्लम ना हो। तो सिंपली दोस्तों फोल्डर बढ़ाने के बाद दोस्तों हम इसमें UI सबसे पहले पैक कर रहे हैं। तो सबसे पहले UI को पैक करेंगे अच्छे से, फिर सारे फ्लैग्स को लगाएंगे। एंड दोस्तों फ्लैग्स लगाने के बाद दोस्तों इसमें बैक कवर लगाएंगे। बैक कवर लगाने के बाद दोस्तों इसमें सारे स्क्रू को ना कसेंगे। बैक को प्रॉपर फिक्स करने के बाद दोस्तों हम रिंगर को प्रॉपर फिक्स करेंगे। प्रॉपर फिक्स करने के बाद दोस्तों हम इसमें स्क्रू लगाएंगे। फिर दोस्तों स्क्रू लगाने के बाद दोस्तों हम इसमें बैक कवर को ना टाइट करेंगे। बैक कवर लगाएंगे। बैक कवर लगाने के बाद दोस्तों मोबाइल को करेंगे ऑन। सिंपली दोस्तों इस पर सैमसंग दिखा चुका है, मोबाइल हो चुका है हमारा अच्छे से ऑन। एंड दोस्तों मोबाइल को चेक करने के बाद दोस्तों हम इसे रबड़ बैंड की मदद से दोस्तों और टाइट करेंगे। सिंपली दोस्तों हमारा मोबाइल कंप्लीटली तैयार हो चुका है।